हे गाइस, दिस इज चेतन एंड वेलकम टू दी अनदर व्लॉग। तो गाइस, आज मैं अपनी बाइक की सर्विस कराने जा रहा हूँ, बट आज इसकी फर्स्ट सर्विस होगी। शोरूम में मैं नहीं करा रहा हूँ। अब की बार मेरा एक फ्रेंड है, उसका करोल बाग में गैराज है, तो मुझे एक दोस्त ने सजेस्ट किया कि तू एक बार उसके पास जा। तो इस बाइक की ये फर्स्ट सर्विस होगी जो मैं बाहर सर्विस करा रहा हूँ। तो चलो देखते हैं कैसा रिस्पॉन्स होता है, और फिर अगर ठीक लगा तो हम औरों को भी सजेस्ट करेंगे। बाकी तो चल के देखते हैं वो कैसी सर्विस करता है, क्या क्या प्रोडक्ट यूज़ करता है, इंजन ऑयल कौन सा डालते हैं हम, और इसमें हमारी बाइक में क्या क्या काम होने वाला है। तो मैं आपको सब कुछ दिखा। वैसे आज मौसम बहुत ठीक है, गर्मी भी नहीं है और थोड़ा क्लाउडी भी है, तो वेदर आज अच्छा है। कि मुझे अपनी बाइक में छोटी छोटी मॉडिफिकेशन करवानी है, तो अगर मुझे कुछ पसंद आता है तो वो मैं लगवा लेता हूँ। फिर आज सर्विस कराने के चक्कर में मैं आज सुबह राइड पे भी, तो हर बार की तरह आज भी अपनी रानी भूखी है, तो फ्यूल अप करवाते हैं इसको। जी गाइस, लुक एट द फ्लैग, कितना अच्छा लग रहा है ना, वेव करता हुआ हवा में। ये देखो गाइस, हनुमान जी की मूर्ति, ये करोल बाग में है। ये है 108 फीट की। सो गाइस, सोचो अब कितनी बड़ी होगी, 108 फीट। अब हम ऑलमोस्ट करोल बाग पहुंच ही गए हैं, इसलिए अब यहाँ तो ट्रैफिक मिलेगा बिकॉज आज संडे है, पूरा मार्केट खुला हुआ है। तो और वैसे भी लोग संडे को ही ज़्यादा आते हैं, क्योंकि संडे को सबकी छुट्टी होती है, संडे को सबको अपने काम करने होते हैं, और तो संडे सारे लोग अपना अपना काम करने आते हैं, जिसको भी जो भी काम है, बाइक्स में, कार्स में। तो ये सब यहाँ पे हमें सारी चीज़ अवेलेबल होगी, सारी चीज़ A to Z, सुपर बाइक से लेकर स्पोर्ट्स बाइक, स्कूटीज एंड नॉर्मल बाइक्स, हर चीज़ यहाँ आपको मिलेगी। कार्स का ये देखो, सीट कवर्स एंड ऑल, पूरा भंडार है भाई, भंडार। तो गाइस, अपन की बाइक में काम स्टार्ट हो गया है, तो ये खोला खाली हो रही है असेंबली की। सारी अपन की बाइक की फेयरिंग्स खोल रही है।
देखते हैं ये ऑयल कौन सा यूज़ करते हैं और क्या क्या यूज़ करते हैं। तो चलिए आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन साइनिंग ऑफ, बाय बाय।